नमस्कार फ्रेंड्स, मैं आप सभी को अपने YouTube चैनल पर स्वागत करता हूं। मैं आज आप सभी को एक सर्दी खांसी का ज़बरदस्त असरकारक दवाई जिसका नाम है सुमो कोल्ड के बारे में बताने जा रहा हूं। यह दवाई आपको हर मेडिकल शॉप में मिल जाएगा। ज़बरदस्त दवाई है दोस्तों। सर्दी खांसी बुखार का ये मिश्रण है। इसमें ये दवा जो है एल्केम कंपनी बनाता है और इसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है। इसमें आपको मैं बताना चाहता हूँ, ये बुखार का पैरासीटामॉल 5 mg मिला हुआ है, फेनिलएल्फामिन हाइड्रोक्लोराइड मिला हुआ है 5 mg और कैफीन जो खांसी के लिए उपयोग में आता है ये 30 mg और डिफेनहाइड्रामिन हाइड्रोक्लोराइड 25 mg मिला हुआ है दोस्तों। ये सर्दी खांसी बुखार का ज़बरदस्त बिना नुकसान का स्पेशल दवा है। यह टेबलेट मार्केट में आपको सिर्फ 34 रुपया में 10 टेबलेट मिलेंगे, मतलब 3 रुपये 40 पैसा पर टेबलेट के हिसाब से। तो ये आपको लेने में भी आसानी होगा और सस्ती भी है और इसका कोई साइड इफ़ेक्ट भी नहीं है। इस टेबलेट को एडल्ट दिन में 2 बार ले सकता है, सुबह शाम खाना खाने के बाद, और बच्चों को देना रहे तो 5 साल से ऊपर वाले बच्चे को आधा गोली सुबह शाम दे सकते हैं। यह टेबलेट एंटीबायोटिक के साथ लोगे तो एकदम जड़ से ही ठीक कर देने वाला है। सर्दी खांसी वायरल फीवर वायरल इन्फेक्शन को दूर करके आपको स्वस्थ एवं मजबूत बनाता है। ज़बरदस्त दवाई है, मार्केट में लीजिएगा। इसका नाम है सुमो कोल्ड। ये 10 की स्टिक रहता है और ये 3 रुपये 40 पैसा ही केवल पर टेबलेट के हिसाब से है। तो लीजिएगा, सर्दी खांसी बुखार का ज़बरदस्त दवाई सुमो कोल्ड।